जय हिंद दोस्तों। तो मैं आज नई वीडियो के साथ आया हूं और नया फॉल्ट लेके आया हूं। और इसमें प्रॉब्लम क्या है ये देखिए। इसमें हमने मैग्नेट कटोरा बदल दिया, मैग्नेट पूरा बदल दिया और फिर भी इसमें जो गाड़ी में फड़फड़ाने की आवाज़ आ रही है और गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही है और किक बैक मार रही है। ठीक फ्रेंड, ये प्रॉब्लम आ रही है। और ये देखिए मैंने अपने किक मारते मारते हमारे पैर में ये देखिए कितना भारी चोट लग गई, नाखून तक उखड़ गया। तो ये प्रॉब्लम आ रही है। तो इस प्रॉब्लम को हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, क्या प्रॉब्लम है, कहाँ पे प्रॉब्लम है, सब कुछ मैं इसमें चेक करके बताऊंगा और एक एक चीज़ मैं आपको बताऊंगा कि उसको कैसे ठीक करना है। ठीक है फ्रेंड, तो वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। ये देखिए CDI भी हमने बदल के देख लिया है और मैं प्रॉब्लम दिखाता हूँ। ये देखिए मैं किक मार रहा हूँ। मेरे में तो बस फटफट फटफट आवाज़ कर रही है। देख रहे फ्रेंड, इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है। ये प्रॉब्लम जो है बहुत ही परेशान कर रही है। हम लोग पहले सोचे कि इसमें करंट की प्रॉब्लम है, लेकिन हमने करंट में हर एक चीज़ चेक कर लिया है, हर एक चीज़ देख लिए, कार्बोरेटर, फिल्टर और भी जो मान लो मैग्नेट होता है, मैग्नेट कॉइल प्लेट होती है, CDI होती है, हर एक चीज़ एक एक पार्ट्स हमने बारीकी से चेक किया, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है ये नहीं सॉल्व हुई है। ठीक फ्रेंड, प्रॉब्लम कहाँ पे है ये मैं आपको बताता हूँ। वीडियो अगर पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है तो फ्रेंड, इसमें प्रॉब्लम है इसके हेड में क्या प्रॉब्लम है ये मैं आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड, प्रॉब्लम इसमें हेड में किस जगह पे है, ये देखिए केम, इसकी केम जो है एक साइड की कट गई है और एक साइड की बिल्कुल ठीक है। इस वजह से इसमें प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि एक साइड की केम कटने की वजह से गाड़ी कंप्रेसर प्रॉपर बना रही है, लेकिन जो है गाड़ी कंप्रेसर रिलीज नहीं कर पा रही है। और ये देखिए रॉकर भी इसके कटे हुए हैं, दोनों साइड के रॉकर भी कटे हुए हैं, इसमें रॉकर भी प्रॉब्लम है। और रॉकर से फ़िलहाल इतनी बड़ी प्रॉब्लम नहीं आती जितनी कि केम कटने से आती है। इसमें केम इसलिए कट जाती है क्योंकि गाड़ी में इंजन ऑयल होता नहीं है। इंजन ऑयल ना होने की वजह से इसके जो है बाइक का ऊपर वाला हेड जरूर खोलिएगा, हेड खोल करके केम राकर जरूर चेक कीजिएगा। अगर केम राकर कटे होते हैं तो समझ लीजिएगा आपके 101% जो प्रॉब्लम है वो इसी चीज़ की है कि आपके जो है गाड़ी बैक मारने की प्रॉब्लम आ रही है, या फिर गाड़ी के जो है कंप्रेसर सही आ रहा है लेकिन स्टार्ट नहीं हो रही है। ये सारी प्रॉब्लम केम राकर ही से आती है। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए स्टार्ट करके आपको दिखाते हैं। और ऑयल ऊपर चढ़ता नहीं है, ऑयल ऊपर नहीं चढ़ने की वजह से इसमें ये प्रॉब्लम आती है। ठीक है फ्रेंड, तो इसमें एक साइड की जो केम है वो कट गई है, इस वजह से इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है। तो इसकी प्रॉब्लम हम लोग कैसे सही करेंगे, तो इसके लिए हमको नई केम डालनी पड़ेगी, नए राकर डालने पड़ेंगे और इसकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। फ्रेंड, अगर आप लोगों के पास भी इसी तरह की प्रॉब्लम आती है, गाड़ी फड़फड़ाती है, स्टार्ट नहीं होती है, कंप्रेसर प्रॉपर बना रही है लेकिन फड़फड़ाती है और स्टार्ट नहीं होती है, और गाड़ी जो है काफ़ी किक मारने के बाद बैक मारती है, तो इस तरह की प्रॉब्लम आती है, तो आप लोग ऐसे सही कीजिएगा। तो फ्रेंड फाइनली गाड़ी स्टार्ट हो गई है। ये देखिए स्टार्ट हो गई है, बढ़िया स्टार्ट हो रही है, कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड, इसमें हम लोग ने क्या क्या चीज़ CDI EDI सब चेंज कर दिया और केम सब चेंज किया है, तब ये प्रॉब्लम सॉल्व हुई है। ठीक फ्रेंड, ये देखिए ये केम थी, ये इसमें प्रॉब्लम यही थी खाली ये कटी हुई थी, इस वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। अब हमने ये केम डाली, राकर डाले और इसकी ये जो गाड़ी है बढ़िया स्टार्ट हो रही, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और आप साउंड सुन सकते हैं, ये देखिए स्टार्ट हो रही है, ऑयल सब चल रहा है। ठीक है फ्रेंड, इसमें कॉइल प्लेट डाल दिया, मैग्नेट डाल दिया, CDI डाल दी, ये देखिए CDI डाल दिया और केम राकर डाले, तब ये गाड़ी स्टार्ट हुई है। इसमें केम राकर की प्रॉब्लम थी, ये देखिए केम कितनी कटी हुई है, ये देखिए कितनी ऊंची है और ये देखिए कितनी कटी हुई है, तो इस वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी। ठीक है फ्रेंड, तो वीडियो और जानकारी प्लीज़ अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए। इसमें काफ़ी मेहनत लगी, काफ़ी टाइम लगा, तब गाड़ी स्टार्ट हुई है। प्लीज़ सपोर्ट जरूर कीजिए, आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ठीक है फ्रेंड, तो मिलता है अगली वीडियो में, जब तक के लिए नमस्कार।